दालचीनी का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, सौंठ पाउडर और शहद। जो भी कफ से बहुत ज्यादा परेशान है, कह रहे हमारे गले में ना दर्द होता है बहुत ज्यादा, यहाँ पे कुछ चुभ रहा है, नेजल पैसेज सारा ब्लॉक्ड है, तो ये 5 इंग्रेडिएंट्स का जो हमने पेस्ट बनाया ना, इसका 1/4 टीस्पून आपने सुबह खाना है, 1/4 टीस्पून दोपहर को और 1/4 टीस्पून रात को सोने से पहले खाना है। और इफ रिक्वायर्ड आपको लग रहा है पानी की जरूरत है तो 1 घुट सिर्फ आप इसके पीछे आपने ल्यूकवार्म वाटर पीना है।